कैसे हो टेक्नीशियन भाइयों। मेरे पीछे जो आवाज़ आप सुन पा रहे हो, ठीक है, ये इसी आवाज़ की प्रॉब्लम 6 महीना पहले इंस्टॉल हुई। तो गंदा से एक नॉइस हो रहा है, उसी के कंप्लेंट पे हम लोग आए हुए हैं। ये पूरा मैंने खोल दिया हूँ, पर मुझे मिल नहीं रहा था कि एक्चुअल में ये आवाज़ आ कहाँ से रहा है। बहुत हम लोग ने माथा लगाया, माथा लगाने के बाद तब जाके अल्टीमेट आप लोग खुद देखोगे कि इतना गंदा आवाज़ क्या चीज़ से आ रहा था। प्रॉपर तरीके से एक एक पार्ट इसका खोल के हम लोग चेक कर रहे थे। फाइनली आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, देखिए आवाज़ किस चीज़ से आ रहा था। ये जाके ब्लोअर में टकरा रहा था, फैन ब्लोअर में, और उसी से इतना गंदा साउंड हो रहा था। कस्टमर तो काफ़ी डर गए थे, 6 महीने पहले एसी लगाए थे। फाइनली हम ठीक